अक्सर लोगों के सवालात होते हैं कि पोल्ट्री फार्मिंग का काम बहुत ज़्यादा मुश्किल है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कमेंट के अंदर कि इसमें कौन सी ऐसी रॉकेट साइंस है जिसे आप करने से डरते हैं? मैं आपको बताता हूँ। इसके अंदर 2 से 3 ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर अगर आप फोकस करते हैं, जिनको अच्छे से कर लेते हो, समझ लेते हो, तो आप पोल्ट्री फार्मर बन सकते हो। कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर। करना क्या होगा? टाइम ड्यूरेशन, टाइम पीरियड इसके अंदर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। आपको अपनी मुर्गियों को टाइम देना होगा इससे ज़्यादा अंडा लेने के लिए। सिर्फ और सिर्फ सुबह, शाम, दोपहर। अगर आप फ्री हैं तो ये काम कर सकते हैं। अगर आप टीचर हैं फिर भी आप ये पार्ट टाइम काम कर सकते हैं। आप थोड़े पैसों के अंदर एक मुलाजिम भी रख के ये काम कर सकते हैं। अगर आप लंबी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर